हेलो दोस्तों, मैं आपका फ्रेंड कमलदीप सारावत। आज मैं आपको बताऊंगा कि आरबीआई ग्रुप डी का रिजल्ट कैसे चेक करें। सबको कंबाइन करके एक वेबसाइट में मैंने रिजल्ट अपलोड किया है। वहाँ पे जाके सारे जोन का रिजल्ट आप लोग चेक कर सकते हैं। तो इसमें जाने के लिए आपको क्या करना है, अपने कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है मोबाइल में, क्रोम ब्राउज़र या फिर यूसी ब्राउज़र, कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। और यहाँ पे आपको लिखना है BINDASS बिंदास TP, ये लिखना है। लिखने के बाद आपको .blogspot BLOG ब्लॉग SPOT blogspot.com, ये आपको लिख देना है। और लिखने के बाद आपको सर्च कर लेना है। तो ये सर्च करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जो कि सारे जोन का, लगभग सभी जोन का, आसाम हो या फिर जो भी दिल्ली, सारे जोन का रिजल्ट यहाँ पे दिया गया है। वो तो आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं, आप आर्टिकल भी पढ़ सकते हैं। रेलवे ग्रुप डी के बहुत अच्छा आर्टिकल यहाँ पे दिया हुआ है। RRB ग्रुप डी रिजल्ट 2018 यहाँ पे दिया हुआ है। कार्ड ऑफ मार्क भी दिया हुआ है। तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, अगर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे जाना है, आपको रिजल्ट चेक करना है, इसलिए नीचे जाना है। तो रिजल्ट चेक करने के लिए यहाँ पे सिंपल सा स्टेप दिया गया है, आप देख सकते हैं। RRB ग्रुप डी रिजल्ट अनाउंस्ड, हाउ टू चेक रिजल्ट। फर्स्ट में आपको विजिट करना है वेबसाइट, उसके बाद एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड, उसके बाद क्लिक चेक रिजल्ट, ये आपको कर लेना है। करने के बाद आपको रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप डिफरेंट जोन का डिफरेंटली देखना चाहते हैं तो यहाँ पे ओरिजिनल लिंक भी दिया हुआ है। डिफरेंट लिंक का जो भी आपका जोन है, वहाँ से अकॉर्डिंग टू जोन यहाँ पे दिया गया है। तो ये आप कॉपी करके भी डायरेक्टली वहाँ से ऑफिशियल वेबसाइट में जाके भी रिजल्ट चेक कर सकते हैं। लेकिन इस वेबसाइट में आपको चेक करना है, क्योंकि यहाँ पे सारे जोन का लगभग कंबाइन करके दिया हुआ है और सारे जोन का रिजल्ट यहाँ पे है। तो आपको नीचे मैं दिखा देता हूँ फिर से। यहाँ से आपको ऐसा पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते रहना है। और करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा रिजल्ट का जो भी डैशबोर्ड है, ये यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली ये जो दिखा रहा है रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट 2018, यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। तो मैं अपने वाला डाल के दिखा देता हूँ, मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के दिखा देता हूँ, 0156266, ये मैं डाल के दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आपको सेकंड में आपका पासवर्ड डाल देना है, जो भी आपने पासवर्ड दिया था उस टाइम में वही डाल देना है। तो मैं इसको ब्लर कर रहा हूँ क्योंकि ये प्राइवेसी पॉलिसी है, तो इसके लिए मैं इसको ब्लर कर रहा हूँ। मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। और डालने के बाद आपको क्या करना है, ये दोनों आपका हो गया। डालने के बाद तो आपको यहाँ पे चेक रिजल्ट करके एक ऑप्शन मिलेगा, चेक रिजल्ट। अगर आप पासवर्ड भूल गए तो यहाँ से जाके रीसेट कर सकते हैं, फॉरगेट पासवर्ड में जाके। और यहाँ पे आपको चेक रिजल्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस चेक रिजल्ट जहाँ पे दिखा रहा है इस पर क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज लोड होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा मार्कशीट आ चुका है और आपका भी मार्कशीट आ जाएगा, जो भी मार्कशीट है वो आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे टोटल मार्क कितना है। मैथमेटिक्स में मेरा 19 आया है और जीके एंड रीजनिंग में 26, जीके जनरल साइंस में आया है 20, जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर में आया है 18। तो ये कुल मिला के मेरा मार्क हुआ है 83। और यहाँ पे टोटल 100 में से मुझे 83 मार्क मिला है। तो नीचे आप देख सकते हैं स्टेटस क्वालिफाइड लिखा हुआ है। तो ये आप अपने रिजल्ट पे जाके आसानी से चेक कर सकते हो। और आपको एक बात ध्यान रखना है कि ये वेबसाइट में ज़्यादा लोग, ट्रैफिक ज़्यादा है, इसलिए ये वेबसाइट कभी कभी काम नहीं करता है। तो आपको क्या करना है, एक बार काम नहीं करता है तो दूसरी बार फिर से करना है। ऐसा ही आपको करते रहना है जब आपका ओपन होगा, क्योंकि बहुत सारा कैंडिडेट ने एक साथ रिजल्ट चेक कर रहा है। तो रिजल्ट मिलना इतना आसान नहीं है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसे ज़रूर एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है और हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है आपकी एक लाइक से नया नया वीडियो बनाने के लिए।